नमस्कार मित्रों, गुरु आयुर्वेदा में आपका स्वागत है। हम आपको बताने जा रहे हैं जो ऋतु परिवर्तन में हर घर में बच्चों को, बड़ों को जो परेशानी हो जाती है वो है खांसी की प्रॉब्लम। और खांसते ही बलगम निकल जाए तो उतनी परेशानी नहीं होती, लेकिन जहाँ सूखी खांसी होती है, खांसते खांसते दम फूल जाता है, आदमी बड़ा परेशान हो जाता है। उस स्थिति में पहली बात तो ये है कि पानी हल्का गर्म ही पीजिए और गर्म पानी में नमक आधा चम्मच और सेंधा नमक हो ज़्यादा अच्छा है, और हल्दी आधा चम्मच, दोनों को मिक्स करके हल्के गर्म पानी में गरारे करें। दिन में 2 बार, सुबह और शाम, भोजन के बाद या कुछ खाने के बाद। और गरारे करने के बाद कम से कम आधा पौना घंटा तक कुछ खाना नहीं चाहिए। दूसरी बात, अदरक घर घर मिल जाता है, जिससे वो चाय में डाल के पीते हैं। तो लोग केवल चाय पी लेते, थोड़ा अदरक डाल दिए, कहते थे हमें ज़्यादा डाल चाय पिए ठीक नहीं हो रहा है। अदरक का जूस और शहद 1-1 चम्मच की मात्रा में मिला करके सुबह शाम 2 बार चाटें तो आपके सूखी खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा। और दूध जो है वह भी ले सकते हैं उसके बदले। आमतौर पर गांव में सबको पता है कि जब खांसी होती है तो हल्दी वाला दूध पीते हैं, उससे भी आपकी खांसी ठीक हो जाएगा। पुदीने की जिसकी चटनी बनाते हैं, उस पुदीने को उबाल करके फिर ठंडा करके शहद डाल के ही पी सकते हैं, और थोड़ी काली मिर्च पीसी डाल दें तो उसका गुण और बढ़ जाएगा। अदरक का जूस, तुलसी और काली मिर्च, या तो आप इसका जूस निकाल लीजिए तुलसी पत्ते का, नहीं तो कम से कम 8 से 10 तुलसी पत्ते, 1 से 1.5 इंच तक अदरक और काली मिर्च लगभग 7-8 पीस, ये कूट पीस करके आप काढ़ा बनाइए 1 गिलास पानी डाल करके। उबलते उबलते जब आधा रह जाए लगभग, तो आप उसमें गुड़ डाल करके भी पी सकते हैं। इससे भी हर प्रकार के खांसी में आपको लाभ अवश्य मिलेगा। बहेड़ा, जो गांव में तो ऐसे मुफ्त जंगलों में होता है आसपास में, बहेड़े को भी पीस करके शहद के साथ चाटने से सूखी खांसी में बड़ा लाभ मिलता है। अलसी के चूर्ण, गांव में अलसी की खेती होती है, उसको पीस थोड़ा भून लीजिए कढ़ाई में सूखा, बिना कुछ डाले, और हल्का सा फ्राई करके पीस लीजिए, और चूर्ण को तैयार करके शहद मिला करके आधा चम्मच आप चाटें, उससे भी आपको सूखी खांसी में आराम मिलेगा। और वह भी नहीं मिलता है तो लहसुन तो होता ही है घर घर में, लहसुन को आप भून लीजिए, हल्का हल्का कुछ काला सा होने लगे, लाल काला होने लगे, उतार करके रख लीजिए, और उसको गरम गरम ही अगर मुंह में चूस लें, उससे भी आपके खांसी में बड़ा फ़ायदा होगा। और कुछ नहीं होता है तो आप गुड़ खा सकते हैं। केवल गुड़ खाने से कम 5-5 ग्राम गुड़ सुबह शाम खाएं, लेकिन खा के पानी मत पीना, तब आपका खांसी ठीक हो जाएगा। अगर खा के पानी पी लेंगे तो उतना लाभ नहीं करेगा। इसी प्रकार से पीपल होता है, आप जो है किसी पंचायत दुकान से या परचून दुकान से ले सकते हैं। लंबे लंबे होते हैं, जिसको बोलते हैं लेडी पीपल। उस पीपल को तवे में भून लीजिए और पीस करके रख लीजिए शहद मिला करके। बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सबको कहीं चाटते रहिए। इतना गजब काम करता है कि एक बार आप पीपल लेके भून के रख लेंगे शहद मिला करके, तो किसी भी प्रकार की खांसी हो उसमें आपको बड़ा लाभ मिलेगा। अब अगर आप चूसने वाली चाहते हैं तो मुलेठी की लकड़ी को तोड़ करके मुंह में डाल के चूसेंगे, इससे भी सारा बलगम आपका पिघल करके निकल जाएगा और आपको सूखी खांसी में बहुत आराम मिल जाएगा। और कुछ नहीं मिलता है तो रोटी आपके घर घर में होती है। रात की रोटी या 2 दिन पहले की पड़ी हुई रोटी जो सूख गई हो, उस रोटी को जला करके पीस करके रख लीजिए, और शहद मिला करके आधा चम्मच उसको चाटें, तो कैसी भी सूखी खांसी नहीं, कुकुर खांसी तक इससे ठीक हो जाएगा। अगर फल खाना है तो पहले बात तो जूस मत पीजिए, फल खा सकते हैं जो भी विटामिन सी से युक्त हो, जैसे कि अनानास है, गाजर है, इत्यादि खा सकते हैं। इससे आपके किसी प्रकार के भी खांसी वो ठीक हो जाएगा। अगर खांसी के अन्य कारण हो सकते हैं, हो सकता है वह खांसी जो है टीबी के कारण हो सकता है वो खांसी जो है आपके बिगड़ने के कारण श्वास नली के अवरोध उत्पन्न होने से दमा बनने के करीब में पहुंच रहा हो,
इस प्रकार से किसी अन्य प्रॉब्लम के कारण खांसी आ रही है तो आप हमारे गुरु आयुर्वेदा के वैद्यों से सलाह करके आप दवा उस प्रकार से चला सकते हैं। और कुछ जानकारी चाहिए आपको तो गुरु आयुर्वेदा से आप संपर्क कर सकते हैं किसी भी बीमारी के बारे में। जय हिंद।